हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग। आज मैं जा रही हूँ कढ़ाई पनीर बनाने के लिए। तो ये मैं 2 प्याज ली हूँ, लहसुन ली हूँ 8-10 कली, अदरक छिलके 1 टुकड़ा, और ये शिमला मिर्च, और ये 2 टमाटर, और ये खड़ा मसाला है, लाल मिर्च, बड़ी इलायची, गरम मसाला भी है इसमें, तेज जावित्री, धनिया साबुत। ये सबको हम रोस्ट करेंगे। तो अभी करके दिखाते हैं। तो मैं पहले इसको काट लेती हूँ। इसको काट लेंगे। इसको मैं थोड़ा बारीक काट लूँगी सबको। मिर्च में से ये हटा देते हैं, ये बीज, सारे मिर्च का बीज निकाल देंगे। इस तरह से ऐसे करके सारा निकाल लेंगे। इसको निकालना बहुत आसान है। हम इसको सबको काट लेंगे। उनको बारीक ही डालना है तो बारीक ही काटेंगे। ऐसे करके थोड़ा मोटा ही काटूंगी। ऐसे इसको हम सारे को निकाल लेंगे इस तरह से। देखिए, इस तरह से हम सबको निकाल लेंगे। इस तरह से हम सबको अलग कर लेंगे। मैं 1 टमाटर भी डालूंगी, तो ये भी ऐसे काट लेती हूँ। इसको हम ऐसे मोटा सा काट लिया। और हम कर दिए। पहले हम ये खड़ा मसाला रोस्ट करेंगे, ये वाला। अब हम ये सब्जी जो प्याज लहसुन अदरक सब जो रखी थी, तो अब इसको हम थोड़ा फ्राई कर देंगे। तो मसाला बनाने हमको इस तरह से मसाला बहुत ही अच्छा लगता है। हम पहले फ्राई कर लेंगे। तो टमाटर भी मैं डालूंगी इसमें। टमाटर फ्राई हो गया है, फिर इसके बाद में काजू भी थोड़ा डालूंगी, ताकि इसका स्वाद है। ठीक है, हमारा आवाज़ नहीं। और मैं इसको फ्राई कर लेती हूँ। ये बन गया। अब इसको हम निकाल लेते हैं, पक गया। इसको निकाल लेते हैं। इस तरह से बन के तैयार हो। अब हम इसको पहले पीस लेंगे। दरदरा सा पीसना है इसको। इसको भी पीस लेंगे। ये जो हम किए थे, फ्राई किए थे, इन सबको भी हम पीस लेंगे इसमें मसाला मिक्स करके। इसमें मैं थोड़ा नमक डालूंगी स्वाद अनुसार। ये लाल मिर्च पाउडर डालूंगी। ये हल्दी पाउडर, तेल डालूंगी।
मसाला पीस ली हूँ और ये भी पीस के रख लिया। देखिए किस तरह से मैं इसको पीस ली। ये जीरा डालूंगी, सॉरी अगर मैं पनीर ली थी, इसको मैं तलूँगी। इस तरह से मैं इसको तल ली, पनीर को इसको निकाल लूँगी। ये जीरा डालूँगी आधा चम्मच करीब, ये साबुत 2 लाल मिर्च डालूँगी, तो ये मसाला डालूँगी। ये जब तक तेल छूटेगा, ये भी मसाला मैं सूखा वाला अभी डालूँगी, ज़्यादा नहीं डालूँगी। इस तरह से मेरा मसाला ये तेल छूट गया कढ़ाई में, मसाला चिपकने का है। अब ये सब्ज़ी मैं भूज के रखी हूँ, ये सबको मैं डाल दूँगी। ये पनीर को भी डाल दूँगी। ऐसे इस तरह से सूखा भी रख सकते हैं, ग्रेवी भी इसको बना सकते हैं, तो मैं ग्रेवी बनाऊँगी। कि मेरा मसाला वाला पानी था, तो इसी को मैं डाल दूँगी। ये पक जाएगा, ग्रेवी बन के तैयार हो जाएगी। ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा ही डालना था।